आखिर बंदा ऐसी क्या चीज बना रहा था जो इन लकड़ियों को सजाने के बाद देखकर मैं भी हैरान रह गया था। लेकिन जब गाइस पूरी वीडियो को देखा तो मुझे समझ में आया आखिर ये चीज क्या थी। दरअसल ये वो चीज थी जो शोरूम में आपने देखा होगा, बहुत ही डिजाइन से बहुत ही अच्छी महंगी महंगी चीजें बना के रखी होती, वो बहुत ही नॉर्मली बहुत ही सस्ती तरीके से बनाई होती है। जो इस प्रकार से बंदा बना रहा हो वो बहुत ही ज्यादा महंगे बिकते हैं, जो आप आसानी से देख सकते हैं, बना भी सकते हैं। ये मेज पे बहुत ही डिजाइन तरीके से बना होता है जो देखने में बहुत ही ज्यादा अमेजिंग, बहुत ही ज्यादा प्यारा लगता है। तो कमेंट करके आप भी बताइए क्या आपने अभी ऐसी चीज देखी है घर में या शोरूम में।